बादल भी खुलकर ना बरसे, गर्मी और हब्स से शहरी बेहाल हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी और हब्स में इजाफा हो गया है। जी बिल्कुल, सूरत हाल ये है कि ठोकर न्यास में लोअरमाल सिविल सेक्रेटेरिएट में बूंदाबांदी का सिलसिला जहां पर जारी है, वहां पर गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है, हब्स में इजाफा हुआ है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी के बायस हब्स में इजाफा हुआ है। तफसीलात जानते हैं सादिया खान से। जी सादिया खान। जी हाँ, लाहौर के हवाले से ख़बर ये है कि लाहौर में आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा थी, तो अभी जो है लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हुई है, जिससे कदरे बेहतरी जो है वो महसूस की जा सकती है। लाहौर के मौसम में सुबह के औकात में हमने देखा कि तपिश काफ़ी ज़्यादा थी। हब्स का सिलसिला जो था काफ़ी दिन से चलता आ रहा था, उसमें भी सुबह के औकात में जो है काफ़ी इजाफा देखने में आ रहा था। अभी जो है जो बूंदाबांदी हुई है कुछ इलाकों में, जिसमें समनाबाद है, माल रोड है, सेक्रेटेरिएट है, उसके बाद लाहौर के मौसम में कुछ बेहतरी महसूस की जा रही है। अभी का अगर हम बात करते हैं दर्जा हरारत के हवाले से, तो अब का जो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है वो तकरीबन 34 डिग्री है, जबकि इसकी रेल फील फिर भी जो है वो ऐसे ही महसूस हो रहा है जैसे कि 40 तक आज जो है वो दर्जा हरारत पहुंचा हुआ है। और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि इस तरह के मौसम का सिलसिला 1-2 रोज़ तक जारी रहेगा, क्योंकि अभी फिर जो है सिस्टम में बारिशें मौजूद हैं। अगर बारिशें हो जाती है तो डेफिनेटली लाहौर का मौसम जो है वो अच्छा हो जाएगा, और आने वाले दिनों में लगातार बारिशें हैं, जिसकी वजह से हब्स का सिलसिला जो है वो भी ख़त्म होगा, दर्जा हरारत में कमी वाक़ई होगी, उसके साथ साथ कुछ अच्छे असरात जो है मौसम पर वो भी पड़ेंगे। तो फिर वक्त यही है कि लाहौर में अभी जो है सूरज और बादलों की आंख मिचौली का सिलसिला जारी है। कुछ इलाकों में जो है हल्की बूंदाबांदी हो चुकी है, जबकि महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि आज रात में लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है हल्की बूंदाबांदी के इम्कान। सादिया खान, शुक्रिया आपका। बादल भी खुलकर ना बरसे, गर्मी और हब्स से शहरी बेहाल हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी और हब्स में इजाफा हो गया है। जी बिल्कुल, सूरत हाल ये है कि ठोकर न्यास में लोअरमाल सिविल सेक्रेटेरिएट में बूंदाबांदी का सिलसिला जहां पर जारी है, वहां पर गर्मी की शिद्दत में भी इजाफा हुआ है, हब्स में इजाफा हुआ है। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बूंदाबांदी के बायस हब्स में इजाफा हुआ है। तफसीलात जानते हैं सादिया खान से। जी सादिया खान। जी हाँ, लाहौर के हवाले से ख़बर ये है कि लाहौर में आज गर्मी काफ़ी ज़्यादा थी, तो अभी जो है लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में हल्की बूंदाबांदी हुई है, जिससे कदरे बेहतरी जो है वो महसूस की जा सकती है। लाहौर के मौसम में सुबह के औकात में हमने देखा कि तपिश काफ़ी ज़्यादा थी। हब्स का सिलसिला जो था काफ़ी दिन से चलता आ रहा था, उसमें भी सुबह के औकात में जो है काफ़ी इजाफा देखने में आ रहा था। अभी जो है जो बूंदाबांदी हुई है कुछ इलाकों में, जिसमें समनाबाद है, माल रोड है, सेक्रेटेरिएट है, उसके बाद लाहौर के मौसम में कुछ बेहतरी महसूस की जा रही है। अभी का अगर हम बात करते हैं दर्जा हरारत के हवाले से, तो अब का जो ज़्यादा से ज़्यादा दर्जा हरारत है वो तकरीबन 34 डिग्री है, जबकि इसकी रेल फील फिर भी जो है वो ऐसे ही महसूस हो रहा है जैसे कि 40 तक आज जो है वो दर्जा हरारत पहुंचा हुआ है। और महकमा मौसमियात की जानिब से कहा यह जा रहा है कि इस तरह के मौसम का सिलसिला 1-2 रोज़ तक जारी रहेगा, क्योंकि अभी फिर जो है